जब ग्रेग का सर 110 किमी प्रति घंटे की रफ्तार से जा टकराता है। यही वो पल था जब ग्रेग का अंदाजा गलत हो गया था। चोट लगने के बाद ग्रेग की बॉडी पानी में डूबने लग गई थी और वहाँ पे जितने भी लोग थे वो हैरान रह चुके थे, क्योंकि कुछ देर बाद वो पानी के बाहर तो आ जाता है, लेकिन पानी के बाहर आते ही वो बेहोश हो जाता है। इस हादसे से पहले ग्रेग को दुनिया का सबसे बेहतरीन डाइवर माना जाता था, क्योंकि पिछले साल ही उसने 4 गोल्ड मेडल्स जीते थे, मगर बाद में पता चला कि 5 महीने पहले ही उसको HIV पॉजिटिव पाया गया था। जब वो पूल से बाहर निकला उसका सर पूरी तरह से फट चुका था। तुरंत बाद ही मेडिकल स्टाफ वहाँ पहुंचा और उसके घाव को भरने के लिए 5 टाँके लगाए गए, लेकिन 35 मिनट के बाद कुछ ऐसा हुआ जो कभी किसी ने सोचा नहीं था। ग्रेग ड्राइविंग बोर्ड पर दोबारा चढ़ता दिखाई दिया। लोगों को ये पहले पागलपन लगा था, लेकिन डाई बांधने के बाद उसने फिर से एक बार गोल्ड मेडल जीत लिया था। इससे एक चीज साफ हो जाती है, इंसान को तब तक हार नहीं माननी चाहिए जब तक उसको अपना लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए।